स्टार्ट। सुप्रभातम सभी को। हम पीएमश्री केंद्रीय विद्यालय बीएसएफ डाबला के छात्र और छात्राएं हैं। हम विकसित भारत 2025 के अंतर्गत आत्मनिर्भर भारत पर यह प्रोजेक्ट लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। इस प्रोजेक्ट का नाम है सेस्मिक वेव डिटेक्टर, जिसमें कि आप देख सकते हैं एक नट जो कि कॉपर वायर से जुड़ा हुआ है। हमने उसको एक ऐसे सर्किट में जोड़ा है कि जब भूमि में हलचल पैदा होगी तो फिर ये जो सर्किट है वो पूरा हो जाएगा और जो बजर है वो ध्वनि पैदा करेगा और जो लाइट है वो शाइन करना शुरू करेगी, जिससे लोगों को एक संकेत मिलेगा कि भूकंप आने की संभावना है। यह लोगों को बचाता है और जनहानि की मात्रा को कम करता है। जय भारत।